हेलो हाँ नंबर ले ले। शराजी साहब की गाड़ी गिर गई है नाले में, तो वो काफ़ी नुकसान हो गया और किताबें वगैरह काफ़ी भीग गई हैं। वो सब हम उधर इकट्ठे हुए हैं, बस मेरे भाई का काफ़ी नुकसान हो गया। गाड़ी में ड्राइवर फास्ट बच गया, किताबें और वगैरह वगैरह सामान जो भी है वो सारा ज़ाया हो गया।